गांव का किसान अपनी जमीन की बुआई करने जा रहा था। चलो भाई, अब जल्दी जल्दी खेत तैयार कर लेते हैं। एस्कॉर्ट ट्रैक्टर से जुताई इतनी तेज हुई कि थोड़ी ही देर में पूरा खेत तैयार हो गया। वाह, पहले ये काम घंटों लगता था, अब मिनटों में हो गया। मेहनत और सही साधन से खेती आसान भी है और सफल भी। किसान की मेहनत और ट्रैक्टर की ताकत, यही है खेती की असली पहचान।